नमस्कार दोस्तों, कुमार रिपेयरिंग हाउस में सभी दर्शकों का स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पास एक एटीआर कंपनी की 120 वाट की एम्पलीफायर रिपेयर के लिए आई है। दोस्तों है तो प्रॉब्लम छोटी सी, लेकिन इसमें फॉल्ट क्या है चलिए हम दिखाते हैं। जैसे कि दोस्तों हम इसमें पहले से ही खोल के रखे हैं और देख भी चुके हैं, फिर भी ये प्रॉब्लम जो है दोस्तों सॉर्ट आउट नहीं हुई है। तो कि अगर ऐसी फॉल्ट आपकी भी एम्पलीफायर पर आ जाती है, साउंड तो क्लीन आ रही है, ठीक है, जैसे कि देख सकते हैं साउंड हमारी एम्पलीफायर से निकल रही है, लेकिन दोस्तों इसमें क्या फॉल्ट है यहाँ देख सकते हैं। ना तो बेस काम कर रही है, ना तो ये बेस काम कर रही है, ना तो ये ट्रेबल काम कर रही है। ट्रेबल भी देख सकते हैं, ट्रेबल भी काम नहीं कर रहा है। तो इस एम्पलीफायर में ऐसी छोटी सी फॉल्ट आई है दोस्तों, इसके लिए हम वीडियो को लेकर के आए हैं। अस्थिर से देखिए, अगर आपके साथ भी ऐसी फॉल्ट आ जाती है तो मैं गारंटी लेता हूं दोस्तों, इस वीडियो के देखने के बाद आप इस वीडियो को स्किप नहीं करेंगे, बल्कि इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन घंटी को आप ऑन करेंगे। तो दोस्तों फॉल्ट क्या है दोस्तों, इसमें साउंड आ रही है, ठीक है, साउंड आ रही है। इसमें ना तो बेस काम कर रही है, ना तो इसमें टॉप काम कर रही है, ठीक है, ना तो ट्रेबल काम कर रही है, ना तो इसमें बेस काम कर रही है। देख सकते हैं, यहाँ देख सकते हैं, देख सकते हैं। और एक्चुअली में इसमें दोस्तों हम वॉल्यूम जो है दोस्तों, ये बीच वाली वॉल्यूम ट्रेबल का हम चेंज कर चुके हैं, फिर भी हमारी ये जो ट्रेबल काम नहीं कर रही है। अब इसमें फॉल्ट आई है तो आई है कहाँ से और किस तरह से इसे सॉर्ट आउट करना है, चलिए हम दिखाते हैं। तो सबसे पहले ये जो बोर्ड हम खोल के रखे हैं, इसमें यहाँ देख सकते हैं ये बोर्ड हम खोल के रखे हैं। चलिए मोबाइल फ़ोन को हम स्टैंड पर हम सेट कर लेते हैं, उसके बाद हम अस्थिर से आपको हम दिखाते हैं इसमें फॉल्ट कहाँ से आई है। तो चलिए हम स्टैंड पर हम सेट कर चुके हैं। अब यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, ये जो सर्किट बोर्ड है ये ट्रेबल और बेस की बोर्ड है ये, ठीक है, और इसमें मास्टर वॉल्यूम भी काम कर रही है, ठीक है। यानी कि इसमें जो ये सर्किट देख रहे हैं, इसमें 3 वॉल्यूम हमें सर्किट पर देखने को मिलता है, बेस, ट्रेबल और मास्टर। यानी कि मास्टर वॉल्यूम यहाँ पर है और ये बेस की है, ये बेस की है, ये 1 2 3 तार, और ट्रेबल के लिए 1 2 3 तार, ठीक है। यानी कि यहाँ देख सकते हैं बेस और ट्रेबल की जो वायर है बिल्कुल हम देख चुके हैं दोस्तों, एक भी वायर हमारी कटी हुई नहीं है। और यहाँ ट्रेबल की जो वॉल्यूम है इसे हम न्यू भी लगा चुके हैं, फिर भी ये वॉल्यूम हमारी काम नहीं कर रही है। लेकिन दोस्तों इसमें वॉल्यूम की प्रॉब्लम नहीं थी, ये जो वॉल्यूम देख रहे हैं दोस्तों, ये वॉल्यूम हमारी बिल्कुल शो हो रही है, ठीक है। यहाँ जैसे हम शॉर्ट करते हैं, ठीक है, यहाँ बजनी चाहिए, बेस आनी चाहिए, इस तरह से जैसे टच करेंगे दोस्तों इस तरह से हमारी बेस आनी चाहिए, लेकिन बेस नहीं आ रही है। चलिए हम दिखाते हैं। तो ये हमारी जो एम्पलीफायर मशीन है ये बज रही है, ठीक है। अब जैसे ही हम टच करेंगे यहाँ बेस आनी चाहिए, देख सकते हैं, लेकिन बेस भी नहीं आ रही है। यहाँ ट्रेबल आनी चाहिए, ट्रेबल भी नहीं आ रही है। तो बेस काम कर रही है, ना तो इसमें ट्रेबल काम कर रही है। तो दोस्तों अगर बेस और ट्रेबल दोनों मशीन से गायब है, नहीं आ रही है या तो नहीं बढ़ रही है, तो सबसे पहले आप वॉल्यूम को चेंज कर लीजिएगा। वॉल्यूम को हम पहले चेंज कर चुके हैं, फिर भी हमारी ये बेस और ट्रेबल काम नहीं कर रही है। तो आखिरी में हमें क्या करना है, तो चलिए हम दिखाते हैं दोस्तों। यहाँ जो हमें 2 ट्रांजिस्टर देखने को मिलेंगे, देख सकते हैं, एक बेस के लिए है और ट्रेबल के लिए। देख सकते हैं यहाँ एक ट्रांजिस्टर है और इसकी जो नंबर है दोस्तों, चलिए हम इसे ओपन करते हैं और एक बार देखते हैं आखिर प्रॉब्लम कहाँ से है, ठीक है। तो ये ट्रांजिस्टर हमारी दोबारा जो है दोस्तों लगी है, ठीक है, लेकिन लगने के बाद भी ये काम नहीं कर रही है। चलिए हम इसे ओपन कर लेते हैं, ठीक है, एम्पलीफायर मशीन को ऑफ कर देते हैं, ठीक है, और यहाँ से हम दोनों तार को हम, तो ये ट्रांजिस्टर जो है हमारी निकल चुकी है और इसकी जो नंबर है दोस्तों देख सकते हैं अच्छी, यानी कि 945, ठीक है, और इसके नीचे जो है दोस्तों 331। तो ये ट्रांजिस्टर जो है दोस्तों हमें उसे चेक करना है सबसे पहले कि ट्रांजिस्टर की वैल्यू जो है दोस्तों घट चुकी है या यह शॉर्टिंग है या क्या हुआ है, ठीक है। तो ट्रांजिस्टर को हम सबसे पहले चलिए हम चेक करते हैं, ठीक है, ये ट्रांजिस्टर में आखिर क्या फॉल्ट आई है, ठीक है। तो कंटिन्यूटी पर हम सेट नहीं करेंगे, यहाँ 10K में हम सेट कर लेंगे, ठीक है। अब मल्टीमीटर को आप सब ध्यान से देखिएगा, ठीक है।
यहाँ देख सकते हैं जैसे टच करते हैं कांटा हमारी उठने लगती है। ठीक है, अब एक प्रोब हम काले वायर हम इस साइड लेंगे। ठीक है, अब दोनों साइड से हम चेक करेंगे, देख सकते हैं कांटा हमारी फुल्ली उठ जा रही है। ठीक है, इधर से भी उठ रही है और इधर से भी उठ रही है। अब इस प्रोब को हम रेड वाली इसमें लगाएंगे और काला इसमें लगाएंगे। देख सकते हैं फुल शॉर्टिंग आ रही है। ठीक है, यहाँ भी फुल शॉर्टिंग है और यहाँ भी हाफ शॉर्टिंग है। यहाँ फुल शॉर्टिंग है और यहाँ हाफ शॉर्टिंग है। 100% दोस्तों ये ट्रांजिस्टर हमारी ख़राब हो चुकी है, जिसकी वजह से हमारी बेस और ट्रेबल काम नहीं कर रही है। ठीक है, तो ये जो नंबर है दोस्तों ये 945 यानी कि ये 945 नंबर की ट्रांजिस्टर लगी हुई है। हम इसकी जगह 1815 का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए 1815 की हमारे पास ट्रांजिस्टर है, हम इसे रिमूव कर चुके हैं। तो हमारे पास 1815 की ट्रांजिस्टर मिल चुका है, देख सकते हैं। और ये 1815 की ट्रांजिस्टर जो है हम सेम इसी सर्किट पर हम सेट करेंगे और एक बार फिर से हम दोबारा आप सबको हम चेक करके दिखाएंगे कि बेस और ट्रेबल काम नहीं करने की वजह ये छोटा सा ट्रांजिस्टर था या कोई और फॉल्ट है। तो चलिए वीडियो को जो है दोस्तों लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और ऐसे ही हमारे चैनल के माध्यम से जो है दोस्तों हर इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स रिपेयरिंग की वीडियो देखना चाहते हैं तो नोटिफिकेशन घंटी जो है दोस्तों उसे ऑल पर ज़रूर सेट कर लीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ देख सकते हैं। चलिए हम ट्रांजिस्टर को लगा लेते हैं। तो ट्रांजिस्टर जो है हमारी बिल्कुल लग के तैयार हो चुकी है। अब चलिए हम इसकी टेस्टिंग करते हैं। ठीक है, तो चलिए ये ट्रांजिस्टर को जो है हम 1815 इसमें हम न्यू लगा चुके हैं। अब चलिए हम इसकी वॉल्यूम टेस्ट करते हैं। ठीक है, तो देख सकते हैं ये वॉल्यूम जो है दोस्तों बेस ट्रेबल सभी अब हमारी इस एम्पलीफायर मशीन पर जो है दोस्तों काम कर रही है। केवल एक ट्रांजिस्टर ख़राब थी हमारी, जिसकी वजह से ये बेस ट्रेबल काम नहीं कर रही थी। ठीक है, अब ये पूरी तरह से अच्छी तरह से काम कर रही है। तो आइए दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक भी शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे टॉपिक लेकर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।